حاضر يا مجلس، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. فاتحة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام والتحية والسلام على نبينا المؤيد ورسولنا المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين لا سيما ابن أمه وصفيه ونجيه وباب مدينة علمه وكتاب صحيفة فهمه والكاشف عن كربه وباعث والنعم في بيته ولباسه زينة المحراب والمسجد والمنبر تعقيد السبيل والتسليم والكوثر فاتح بدر وحنين وخيبر إمام المشرقين ساجد القبلتين والد الحسنين الذي لم يعبد صنما طرفت عين إمام المشارق والمغارب مظهر العجائب والغرائب نقطة دائرة المطالب مطلوب كل طالب وغالب كل غالب مولانا علي ابن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة كثيرة نامية متوالية ومتكثرة ولعنة الله على أعدائهم ومخالفهم ومعاندهم والشاكين فيهم أجمعين. اللهم لن نسلم قريش وجبتيها وطاغوتيها وفقيها وابنتيها الذين خالف أمرك وانكر وحيك وجحد إنامك وصايا رسولك وقلب دينك وحرف كتابك. أما بعد، فقد قال أمير المؤمنين علي عليه السلام أفضل تحفة المؤمن الموت. صلوات على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ظهور امام کی تعجیل پر دور حاضر کی تمام وباؤں سے بلاؤں سے نجات کے لیے جو لوگ اس مجلس میں شریف ہیں ان سب کی حاجات کی قبولیت کے لیے، جس محروم کے صالح ثواب کی مجلس ہے ان کے درجات کی بلندی کے لیے، بیماروں کی صحت یابی کے لیے، بلند ترین عظمت محمد علی محمد علیہ السلام پر صلوات پڑھیں. اللهم صل علی محمد وعلى محمد. جوار امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام سے آپ تمام اہل بلا وضع کی خدمت میں سلام عقیدت عرض کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام کے صدقے میں آپ تمام اہل بیت کے چاہنے والوں کو نجف اشرف کی زیارت کی سعادت عطا فرمائے. آمین. الہی ماشاء اللہ تمام بزرگان تمام لوگوں نے نظم کے حوالے سے محمد علی محمد علیہ السلام کی خدمت میں نذران عقیدت پیش کیا. خدا سب کی اس سے عمر عبادت کو قبول فرمائے. مختصر کر رہا ہوں، موت کے حوالے سے، اسال ثواب کے حوالے سے یہ مجلس ہے. نجف اشرف سے جواری امیر المومنین سے میں خطاب کر رہا ہوں. ایک طرف امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا روضہ ہے، اللهم صل علی محمد، وادی السلام کا علاقہ ہے. ان دو کے درمیان میں اس وقت موجود ہوں اور آپ سے ذکر محمد علی محمد علیہ السلام کے حوالے سے چند باتیں گزارش کرنا مقصود ہے. ابتدا میں چونکہ قدر پادری صاحب، نایاب علیاوی صاحب، شریف رحانی صاحب، دیوبند صاحب، نصیر آزمی صاحب، یہ تمام بزرگان نے اس نظم سے آپ سب کی سماعتوں کو مؤثر کیا، میں بھی احساس افتخار کے ساتھ یہی عرض کروں گا کہ فضیلتوں کے مکمل شرف میں رہتا ہوں، رہتا ہوں. خدا کا جتنا ادا شکریہ کروں کم ہے، علی کے ساتھ، علی کے نجف میں رہتا ہوں. علی کے نجف میں رہتا ہوں، کیا بات ہے، سبحان اللہ، واہ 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 واہ، علی کے ساتھ، کیا بات، واہ، علی کے ساتھ، علی کے نجف میں رہتا ہوں، واہ واہ واہ. صالح ثواب کی مجلس ہے. موت کا کنسپٹ، موت کا مفہوم معاشرے میں
अगर देखा जाए तो मौत के लफ्ज से लोग खौफ खाते हैं, मौत के लफ्ज से लोग अपने आप को दूर रखना चाहते हैं, जबकि मोमिनीन के लिए अमीर अल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा सल्ला अला मुहम्मद व आला मुहम्मद अफजल तुहफतिल मोमिन अल मौत। अमीर अल मोमिनीन का फरमान है कि मोमिन के लिए जो मेरे चाहने वाले हैं उनके लिए बेहतरीन और सबसे अफजल तोहफा और गिफ्ट और हदिया वो मौत है। अमीर मोमिनीन ने मौत को अपने चाहने वालों के लिए हदिया और तोहफा करार दिया। रसूल खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम पहुंचे और सवाल करें कि आपकी खिदमत में हम सब हाजिर हुए हैं, मौत का मफहूम क्या है आपकी खिदमत से, हमें उस जवाब का की हमें तलाश है कि जिस जवाब से हम यकीनन मुस्तफीद भी होंगे। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि मौत मेरे नज़दीक कफा बिल मौत वाइज़न, मौत बेहतरीन वाइज है, बेहतरीन नसीहत करने वाली है। बेशक कुरान मजीद की बारगाह में चले तो कुरान मजीद का इरशाद है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। कुरान मजीद ने फिर सूरह रहमान में ऐलान किया कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, कायनात में जितनी चीजें हैं सबको एक ना एक दिन फना होना है, अदम की मंजिल में सभी को जाना है। फिर उसके बाद मौत के हवाले से मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने बड़ी गुफ्तगू की है। चंद बातें आपकी खिदमत में हजरत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, आपसे जब सवाल किया गया कि मौला मौत से मुसलमान खौफ क्यों खाता है, मौत से मुसलमान डरता क्यों है, मौत के नाम से मुसलमान कांपता क्यों है, मौला फरमाते हैं कि चूंकि मौत की हकीकत से वो नावाकिफ है। उसी के सवाल से मौला ने एक सवाल मरबूत किया और सवाल करते हैं मौला ये बताओ कि वो बच्चा उस दवा से क्यों परहेज करता है, उस दवा को खाने से क्यों इज्तनाब करता है कि जो दवा उसके सेहत के लिए बेहतरीन है, उसकी सेहत के लिए शिफा है, उसके मरज के लिए शिफा है। तो उस शख्स ने कहा कि मौला चूंकि उस दवा की हकीकत से वो नावाकिफ है। मौला ने फौरन कहा कि जिस तरह वो बच्चा अपने बचपने में अपने शऊर की कमी की वजह से, शऊर की कमी के सबब वो उस दवा की हकीकत से नावाकिफ है जो दवा उसके लिए शिफा है, उसी तरह वो लोग के जो मौत की हकीकत से नावाकिफ हैं वो मौत से खौफजदा हैं, लेकिन जिनके यहाँ मौत की हकीकत वाज़े हो चुकी है वो यही कहते हुए नजर आते हैं मौत मुझ पे आ जाए या मैं मौत पे चला जाऊं। क्या बात है, सुभान अल्लाह, वाह वाह। मौला अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया अफ़ज़लु तुहफ़तिल मोमिन अल मौत, मोमिन के लिए बेहतरीन तोहफा बेहतरीन हदिया मौत है। हम और आप जिंदा इसीलिए हैं कि काश के इस आंख को अमीर अल मोमिनीन की ज़ियारत हो जाए। हम और आप जिंदगी भर तमन्ना करते हैं कि हमारी आंखें ऐनुल्लाह की ज़ियारत से मुस्तफीद हो जाए तो हमारी जिंदगी मुकम्मल हो जाए। अगर इस मौत को आज दुनिया में हम और आप जिंदगी गुजार रहे हैं, दुनिया को बुरा कहते हैं, दुनिया की बुराई करते हैं, दुनिया ऐसी है, दुनिया वैसी है, रसूल इस्लाम ने कहा कि दुनिया को बुरा न कहो, दुनिया तो मोमिन के लिए वो सवारी है कि जिसके जरिए वो इस दुनिया से हम फिया खालिदून की मंजिल में जाने वाला है। ऐसे लोगों को बुरा कहती है कि जो दुनिया में रहकर खुदा के बताए हुए अहकाम की नाफरमानी करते हैं। हम और आप इस दुनिया में आए हैं, इस दुनिया में जिंदगी गुजार रहे हैं, हम और आप एक ना एक दिन जाएंगे। आज जिस तरह मरहूम की मजलिस में हम और आप शरीक हो, इसी तरह कल हमारी भी मजलिस होगी। हमें मौत को याद रखना। अमीर मोमिनीन ने फरमाया, हमारे जमीरों को मौला ने झिझोड़ा कि मुझे बड़ा अफसोस होता है कि बाद लोग ऐसे जीते हैं जैसे उन्हें कभी मरना नहीं है। लिसानुल्लाह से ये तमाम कलमात सादिर हुए हैं, मफाहिम का समंदर मौजे मार रहा है। बाद लोग ऐसे जीते हैं जैसे उन्हें कभी मरना नहीं है, लेकिन जब मरेंगे तो यही कहेंगे या अल्लाह हमने तो जिया ही नहीं था, हमें जिंदगी की मोहलत दे दे ताकि हम नेकी कमा कर आए, तेरी बारगाह में वो तमाम नेकियां लेकर आए कि जो यहाँ हमारे लिए मुफीद साबित हो। तो मौला ने कहा कि जिंदगी में हमेशा इस तरह जिंदा रहो कि तुम्हें इस दुनिया से उस दुनिया की तरफ जाना है जहाँ तुमसे अल्लाह ने वादा किया है और उसका वादा वो सच्चा है, उसके वादे में कोई किस्म का शायबा नहीं है। अमीर मोमिनीन ने बड़ी अच्छी वजाहत की है मौत के हवाले से कि मौत तीन तरह की आती है। एक गिरोह मौला की बारगाह में आया और आने के बाद सवाल किया, या अली मौत के हवाले से हम बहुत परेशान हैं, हमारे अजान काम नहीं कर रहे, मौत की वजाहत फरमाए। अमीर मोमिनीन ने कहा कि देखो मौत हर किसी को आनी है, कोई ये नहीं जानता उसकी मौत कब आएगी और कैसे आएगी, लेकिन मौत आएगी ये सभी को मालूम है।
अब कैफियत मौत का इख्तियार अल्लाह ने तुम्हें दिया है, तुम्हें कब मौत आएगी इसका इख्तियार तुम्हें नहीं है, लेकिन कब किस अंदाज में किस कैफियत के साथ तुम मौत से हमकिनार होगे, मौत से रूबरू होगे, अल्लाह ने ये इख्तियार ये अथॉरिटी तुम्हें दे रखी है। तुम जिस कैफियत से मौत से मिलना चाहो उस तरह मिल सकते हो। उन लोगों ने कहा मौला बताएं वो कैफियत क्या। मौला ने कहा मौत तीन तरह से आती है, तीन तरह के लोगों को तीन तरह की मौत नसीब होती है। एक मौत की कैफियत ये है कि ऐसे लोगों को मौत आती है कि जो मौला के चाहने वाले और हमेशा नेकी के रास्ते पे चलते रहे हैं, वो हमेशा इस मौत के जरिए अबदी नेमतों में रहेंगे। वहां फिर कोई गम नहीं होगा, कोई हम नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं, कोई मुश्किल नहीं, वो हमेशा अबदी नेमत में रहेंगे। उसके बाद मौला ने कहा कि एक गिरोह वो होगा कि जिसे मौत आएगी, जो मौत से रूबरू होगा, ये गिरोह ये हमेशा अबदी अजाब में मुब्तला होगा। इनके यहाँ फिर खुशी का कोई तसव्वुर नहीं है, क्योंकि इन्होंने अल्लाह की बगावत की दुनिया में, इन्होंने दुनिया को अपने एतबार से गुजारना सीखा, अपने एतबार से दुनिया को दुनिया बनाकर पेश किया, ये अबदी अजाब में। अब तीसरा गिरोह मौला ने कहा कि तीसरा गिरोह वो होगा कि इन लोगों को ऐसे मौत आएगी कि बाद वक्त ये नेकी के रास्ते पर चलते रहे, बाद वक्त अपने नफसानी ख्वाहिशात की तरह रास्ते पर चलते हुए ये कभी गुमराह हो गए, फिर तौबा इन्होंने किया, फिर इधर आए, फिर से रास्ते मुस्तकीम, कभी शाकी हुए, कभी अल्लाह की नाफरमानियां की। मौला ने कहा कि ये वो गिरोह होगा कि अगर इनके दिल में मेरी मोहब्बत है, मेरी विलायत के साथ इस दुनिया से ये इंतकाल फरमा रहे हैं, तो अल्लाह इन्हें उनके गुनाहों की सजा तो देगा, लेकिन जब इनके गुनाह खत्म हो जाएंगे तो मौला बयान करते हैं कि फिर अल्लाह इन्हें उस मकाम पे पहुंचाएगा जिसे जन्नत कहा जाता है। लेकिन मौला ने कहा कि जरा सा गौर और फिक्र करो कि वहां 3000 साल तुम्हें जहन्नम में रखा जाएगा। अल्लाह पर अमीर मोमिन का फरमान है कि 3000 बरस जहन्नम में इंसान जाएगा जो इस दुनिया में आने के बाद मफहूम दुनिया से नावाकिफ रहा, कभी नेकी कभी बुराई। लिहाजा मेरे मोमिन बयान करते हैं कि दुनिया में इस तरह जिंदगी गुजारो जैसे तुम्हें इस दुनिया में हमेशा बाकी नहीं रहना, बल्कि इस दुनिया से तुम्हें इंतकाल करना है। लेकिन आज हम और आप इस दुनिया में जिंदगी गुजार रहे हैं उन शख्सियतों के सत्ते में, उन ज़वात मुकद्दसात की मोहब्बत विलायत के सत्ते में कि जिनके अख्तियार में अल्लाह ने कुल कायनात रखी है। वो चाहें तो दिन को रात कर दें, रात को दिन कर दें, वो चाहें तो डूबे हुए सूरज को फिर से तुलू कर दें, वो चाहें तो अपने चौखट पे सितारों को बुला लें, वो जो चाहें तकवीनी के वो मालिक हैं, विलायत तकवीनी के मंसब पे अल्लाह ने उन्हें फायज किया। अल्हम्दुलिल्लाह हम शियाने हैदर कर्रार उन्हीं शख्सियतों से अपने आप को करीब करते हैं। कभी कभी कुछ कोताहियां हो जाती हैं कि जो जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद से दूर होनी चाहिए। एक सलावात पढ़ते हैं, इस सलावात का सवाब पांचवें माह बयान करते हैं कि जो शख्स सलावात पढ़ता है उसका सवाब ये है कि अगर दिल की गहराई से नियत ये करो कि तुम्हारे गुनाहों को अल्लाह बख्श दे और तुम तायब की मंजिल में आकर अपने गुनाहों से इस्तगफार करते हुए फकत एक दफा सलावात और दुरूद तुमने पढ़ दिया तो अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। आयतुल्लाह तकी बहजत रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि अगर कोई शख्स एक मर्तबा मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर सलावात पढ़ने के सवाब को महसूस कर ले तो फिर वो इस इबादत से अपने आप को लम्हे भर के लिए भी गाफिल नहीं रखेगा। तमाम लोगों की दर्जात की बुलंदी के लिए खासतौर से जिस मरहूम के साले सवाब की मजलिस है उनके इस साले सवाब के लिए बुलंद तरीन सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। अभी जाने गिरामी हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वाले हैं, मोमिनीन अपने आप को कहते हैं। और जब मोमिन इस दुनिया से जाता है तो आलम बरसख नामी किताब में शेख अब्बास कुमी अल रहमान ने एक वाकिया नकल किया है कि चूंकि अमीर मोमिन ने फरमाया कि अफजल तोहफतिल मोमिन अल मौत, मोमिन के लिए बेहतरीन तोहफा, बेहतरीन हदिया, बेहतरीन गिफ्ट मौत है। दो आलिम दीन थे, इन्होंने हम दोनों में से दुनिया से जो पहले जाएगा वो अपनी हालत अपनी कैफियत के बारे में दूसरे को ख्वाब में आकर बताए। दोनों दोस्त में से एक का इंतकाल हुआ, बहुत दिन हो गए जब उन्होंने जिनका इंतकाल हुआ वो इस दुनिया में रहने वाले दोस्त के ख्वाब में नहीं आए। इन्हें बड़ी फिक्र हुई क्या हुआ, क्या परेशानियां हुई, इस बरज़ख के सफर में वो मुब्तला हो गए कि अभी तक वो नहीं है। बहुत दिनों के बाद जब आलम ख्वाब में इस दोस्त ने उस इंतकाल किए जाने वाले दोस्त को ख्वाब में देखा जो इस दुनिया से चले गए थे,
तो इन्होंने पूछा कि भाई आपको गए हुए इतना अर्सा हो गया, आज इतने दिन के बाद है, आखिर कहाँ आप जाके रुके हुए थे, किन मसाइल से आप अपने आप को घेरे हुए थे कि आज इतने दिनों के बाद आप। उन्होंने कहा कि मैं क्या बताऊं कि जब मेरा इंतकाल हुआ और उसके चंद दिन के बाद एक ऐसी शख्सियत का इंतकाल हुआ कि जिनके बुरूद के जश्न में हम इस कदर मशगूल थे, मसरूफ थे कि उन्हीं के जश्न मनाने में इतनी ताखीर हो गई। अल्लाह अकबर। उन्होंने कहा कि जश्न मनाना कब्र में, बरज़ख में, ये कैसी बात है, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप इसकी वजाहत फरमाएं, इसे और ज्यादा वाज़ेह अंदाज़े बयान करें। उन्होंने कहा कि आलम बरज़ख में जब कोई मोमिन जाता है, जो अमीर मोमिनीन कब्र से बाहर जो अहले बैत की विलायत के तकद्दस का ख्याल रखता है, तो कब्र के अंदर भी अहले बैत की विलायत ऐसे लोगों के लिए सिपर बन जाती है, ऐसे लोगों के लिए वो गुलिस्तान की शक्ल में कि जहाँ पे जाने के बाद इंसान खौफ महसूस नहीं करता, दहशत महसूस नहीं करता। शेख अब्बास कुमी रहमान ने बयान किया कि उस आलिम ने, उस जिसका इंतकाल हो, तो उसने कहा कि जैसे ही मेरा इंतकाल हो, मेरे इंतकाल के चंद दिनों के बाद शेख मुर्तजा अंसारी रहमतुल्लाह अलैह, एक आलम तशय्यो के, दुनियाए तशय्यो के बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, उनका इंतकाल हुआ। अब जैसे ही उनका इंतकाल हुआ, वो इस कब्रिस्तान में दफन हुए कि जहाँ मैं हूँ, तो उनके इंतकाल की ये कैफियत थी कि उनके जश्न में, उनके इस्तकबाल का जश्न इस अंदाज में मनाया गया कि 40 शबो रोज तक एक मोमिन की आमद का जश्न बरज़ख में मनाया गया। ये अहले बैत की विलायत, अहले बैत की मोहब्बत का अल्लाह ने उन्हें समझा, उन्हें नतीजा दिया। सलावत पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद अली, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद। अज़ीज़ान गिरामी, अहले बैत अलैहिम सलाम की विलायत अफ़ज़लु तोहफ़तिल मोमिन अल मौत, मोमिन के लिए मौत एक बेहतरीन तोहफा है। अहले बैत अलैहिम सलाम ने खुद बयान किया, शेख अब्बास कुमी रहमा की किताबें आप देख लें, माद, या फिर आप आयतुल्ला दस्तगैर शिराज़ी की किताब देखें कि जिसमें उन्होंने क़यामत के हवाले से, बरज़ख के हवाले से गुफ्तगू की है। उन्होंने बयान किया कि अल्लाह ने जब इंसान इस दुनिया से जाता है तो रूहों को, मुर्दों को वो कैफियत का सामना करना पड़ता है कि अगर उनको अल्लाह इजाज़त दे दे, अगर इंसान जो जिंदा है अगर अपने रिश्तेदारों की नालो फरियाद की सदाओं को सुन ले, तो उसकी दहशत से वो जिंदा नहीं रह पाएंगे। लेकिन ये अल्लाह की हिकमत है कि ऐसी आवाज जो इस दुनिया से जाते हैं, मरहूमिन की आवाज कोई सुनता नहीं है। अब इस दुनिया से इंसान जो ट्रांसफर कर माइग्रेट हो रहा है, इस दुनिया से मुंतकिल हो रहा है, उस दुनिया में जा रहा है, तो उस दुनिया में जाने के बाद जो चीजें बहुत ज्यादा काम आती है, उनकी जो आयतुल्लाह दस्तगैर शिराज़ी ने निशानदेही कराई है, चंद चीजें हैं। पहली बात तो उन्होंने सफ़े अव्वल सर फहरिस्त एक चीज बयान की कि जो सबसे ज्यादा काम आने वाली चीज है, उसका नाम है मोहब्बत मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद, जो हर मकाम पे, हर मंजिल में हमारे काम आएगी। लिहाजा इस मोहब्बत की हम कदर करें। यह मोहब्बत हमसे नाराज भी हो जाती है जब हम अहले बैत अलैहि वसल्लम को नाराज करने वाले अफाल व आमाल अंजाम दें। लिहाजा इस मोहब्बत के तक मैंने बहुत ही गौर फिक्र करके एक लफ्ज सर्च किया है कि अहले बैत की मोहब्बत के तकद्दस का हमें एहतराम करना है, बेशक हिफाजत नहीं करेंगे तकद्दस का। अहले अदब बैठे हुए, अहले इल्म बैठे हुए हैं, जुमले की कदर करेंगे कि उस तकद्दस को हम पामाल न होने दें। फिर आप बयान करते हैं कि जो इस दुनिया के बाद काम आने वाली चीजें हैं, उनमें एक बेहतरीन चीज मरहूम के लिए या मरहुमा के लिए, वो बेहतरीन औलाद का इस दुनिया में छोड़ के आना। अगर औलाद नेक और साले होगी तो फिर इस दुनिया से इंसान चला भी जाएगा तो जिक्र हुसैन अलैहिस्सलाम के जरिए, फरशियाज़ा के जरिए, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के जिक्र के जरिए इसाले सवाब का वो बैंक खुला रहेगा कि जब चाहेंगे वो एटीएम से वहां सवाब निकाल लेंगे। क्या बात है, क्या बात है। अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों के लिए बेहतरीन सरमाया हयात ये होना चाहिए कि बचपने में अमीर मोमिनीन ने वसीयत की इमाम हसन से कि बचपने में अपने बच्चों को दीन और अदब सिखा दो ताकि बड़े होने के बाद उन्हें कोई गुमराह ना कर सके। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। अज़ीज़ान गिरामी, ये चीजें जिसे आयतुल्लाह दस्तगैर शिराज़ी ने बयान की, मैं जल्दी जल्दी निशानदेही कर रहा हूँ कि जब इंसान कब्रिस्तान जाए, जिस मरहूम के इसाले सवाब के लिए भी वो कब्रिस्तान जा रहा है, तो सूरह यासीन की तिलावत करे। अल्लाह अकबर। इस सूरह यासीन की तिलावत के हवाले से मासूम फरमाते हैं कि जब वो तिलावत करके हदिया करता है तो कब्रिस्तान में जितने मरहूमिन मदफून हैं उन सबको अल्लाह उसका सवाब अता करता है, और उसके बाद जितने मरहूमिन की तादाद है उसी तादाद के मुताबिक कारी को पढ़ने वाले को भी वो अजर व सवाब अता होता है। लिहाजा यही वजह है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की रिवायतों की रोशनी में
ये मफहूम हम तक पहुंचा कि हर इंसान को कम से कम कब्रिस्तान जरूर हफ्ते में एक मरतबा जाना चाहिए, ताकि पता चले कि यहाँ जो हम मकान तामीर कर रहे हैं, यहाँ जो हम बड़े बड़े मोहल्लात बना रहे हैं, ये दायमी नहीं है, बल्कि उसी हम दो गज की जमीन में जाएंगे कि जहाँ आज हमसे पहले लोग जा चुके हैं। लिहाजा ये चीजें हमारे लिए फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर, पैगंबर अकरम के हवाले से ये आयत आई थी कि आप जिक्र करते रहे तो हम खुद अपने नफ्स के लिए ज़ाकिर बन जाए, कि हमें खुद अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत के हवाले से अपने लिए हम ज़ाकिर बन जाए, अपने लिए वाइज बन जाए। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया भी कि मौत बेहतरीन वाइज। आगे इरशाद फरमाते हैं खुद इमाम कि अगर कोई शख्स चाहता है अपने मरहूमिन के लिए, आज हम और आप मजलिस कर रहे हैं माशाल्लाह ऑनलाइन मजलिस हो रही है, बेहतरीन इस्तेमाल है। हम आज अपने घर में बैठ के, आप अपने घर में, मैं जवाब अमीर मोमिनीन से बैठा हुआ हूँ, किताब हो रहा है जिक्र मोहम्मद वाले, मोबाइल वही है लेकिन इस्तेमाल इसका बेहतरीन हमने कर लिया। यही वो मोबाइल क्या बात है, क्या बात है। हम घर तो ऐसी गुफ्तगु करते हैं जिसका कोई फायदा नहीं होता। अभी पिछले हफ्ते आयतुल्लाह सिस्तानी दामत अल्लाह अली की बारगाह में मुलाकात जब हुई उनके वकील हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आले जनाब मौलाना सैयद महबूब मेहदी आबदी शिकागो यूएसए से आए थे, तब उनकी मुलाकात उनसे हुई तो आगा ने बहुत से सवाल किए। फिर आखिर में उन्होंने कहा कि इस पुरफितन दौर में कि जहां सच्चाइयां वेंटिलेटर पर सांस ले रही हैं, जहां इंसानियत दम घुट तोड़ते हुए नजर आ रही है, ये वो दौर है कि जहां रिश्तेदारियां अपने तकद्दुस को खो चुकी हैं, क्या ये बात वो दौर है, क्या कि जहां इंसान एक दूसरे का एहतराम नहीं कर रहा है। कुरान में अल्लाह ने बहुत पहले कहा था कि महशर का मंजर ऐसा होगा, या फिर मिन हो तुम एक दूसरे से फरार अख्तियार करोगे। कुरान इसी दुनिया में साबित और सादिक आएगा। आज आप 2 साल से देख लें कि मोमिन एक इंसान दूसरे इंसान से फरार अख्तियार कर रहा है, ये तमाम चीजें कुरान मजीद की साबित होंगी। आप अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की बेपना आयतों में इरशाद फरमाया कि इस दुनिया को अपने लिए हमेशा का सरमाया न समझना, ये फानी दुनिया है। जब पैगंबर इस्लाम इस दुनिया में न रहे, जब मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम जाहिरी तौर पे इस दुनिया से आए और चले गए, तो तुम्हारी क्या बेसात है, तुम्हारी क्या सलाहियत, जहाँ तुम्हें हमेशा जाना है वहाँ के लिए इंतजाम करो। अज़ीज़ाने गिरामी, चूंकि इसके बाद भी एक ऑनलाइन प्रोग्राम है, मैं बड़ी जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ। एक आखिरी रिवायत, बड़ी खूबसूरत रिवायत के, जिससे इंशाअल्लाह मरहूम के लिए भी साले सवाब होगा और हम सब के दिल की तकवियत में भी इजाफा होगा और ईमान में ताजगी होगी। अली का कोई चाहने वाला जब इस दुनिया से जाता है कब्र में, मौला ने कहा कि इस दुनिया से जब तुम जाओ तो जो चीज बेहतरीन तुम्हारी वो तुम्हारे आमाल है, उसका जखीरा करो, उसका अकाउंट फुल करो, वो चीज लेकर जाओ। अजीज मौला पांचवें इमाम बाकर उलूम हजरत इरशाद फरमाते हैं अपने चाहने वालों के लिए, मेरे चाहने वालों, मौत से खौफ न खाना, मौत से कभी घबराना नहीं। इजा दखल इजा मातल अब्दुल मोमिन दखल महुफी कब्र ही सित्ततो सवार, हमारा घर यहीं रह जाएगा, हमारी रिश्तेदारियां यहीं रह जाएंगी, हमारे तमाम स्टेटस जिस पे हम फख्र करते हैं वो सारी चीजें यहीं रह जाएंगी। पांचवें इमाम क्या बयान करते हैं कि इजा मातल अब्दुल मोमिन, जब कोई अब्द मोमिन, जब कोई मेरा चाहने वाला इस दुनिया से इंतकाल फरमाता है, दखल माहु फी कब्र ही उसके साथ उसकी कब्र में सित्ततो सवारीन, 6 सूरतें 6 चेहरे वाली चीजें उसके साथ कब्र में दाखिल होती हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, जब ये 6 सूरतें कब्र में दाखिल होती हैं तो उनमें एक चेहरा सबसे ज्यादा खूबसूरत, सबसे ज्यादा मुअत्तर खुशबुओं से, सबसे हसीन और जमील चेहरा है। अब ये 5 सूरतें एक तरफ और उन 5 में जो सबसे हसीन और जमील चेहरा है उससे ये 5 सूरतें सवाल करती हैं कि भाई अपना तारुफ कराओ। तो ये जो 6ठी सूरत है, 6ठा चेहरा जो है, ये उन 5 सूरतों से सवाल ये सूरत करती है कि तुम लोग पहले अपना तारुफ कराओ कि तुम हो कौन। तो एक चेहरा कहता है कि मैं इस मैयत की, इस अब्द मोमिन की मैं नमाज हूँ, अना सलात, मैं इसकी वो नमाज हूँ जो ये कभी इससे गाफिल नहीं रहता था। दूसरे चेहरे वाले की आवाज आएगी, मैं इसकी वो इबादत हूँ जिसे रोजा कहा जाता है। तीसरी सूरत की आवाज आएगी कि मैं इसके इसकी वो इबादत हूँ जिसे हज कहा जाता है। चौथी सूरत की आवाज ये आएगी कि मैं इसकी वो नेकियां हूँ कि जो सिर्फ और सिर्फ खालिस अल्लाह के लिए ये अपने तमाम बिरादर मोमिन के साथ, यानी सोशल लाइफ, हमारी समाजी जो जिंदगी है, हम पर वाजिब नहीं है, अल्लाह ने हम पर उसे फर्ज आयद नहीं किया, लेकिन अल्लाह की खुशनुदी के लिए हम एक मोमिन के साथ नेकी करेंगे ताकि अल्लाह राजी हो जाए। तो वो सूरत कहेगी कि ये मैं उसकी वो नेकियां हूँ कि जो ये हर वक्त अपनी जिंदगी में अंजाम देता था।
अब ये पांचों सूरतें एक साथ जमा होकर वो सबसे हसीन और जमील सूरत से सवाल करती हुई नजर आएंगी, आप अपना तारुफ कराएं, आप कौन हैं। तो वो सबसे हसीन और जमील सूरत जिसका चेहरा सबसे ज्यादा जमील है, सबसे ज्यादा खूबसूरत, वो आवाज देगी अनल विलायत ले मोहम्मद अली मोहम्मद अली सलाम की विलायत। अज़ीज़ाने गिरामी, हमें अहले बैत ने कहीं तनहा नहीं रखा। इस दुनिया में हमें देखना है कि हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के दामन को कितनी मजबूती से पकड़ते हैं, हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत को अपनी जिंदगी का बेहतरीन सरमाया बनाए। यही अहले बैत अलैहिस्सलाम का पैगाम है, यही कुरान और मोहम्मद अली मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तालीमात है। अगर सिस्तानी बयान कर रहे थे जो मैं अर्ज कर रहा था आखिर में उसके रब से मसायद, अगर सिस्तानी बयान कर रहे थे जब उनसे पूछा क़िबला महबूब मेहदी आबदी साहब ने जो उनके वकील हैं शिकागो यूएसए में कि अगर ये पुरफितन दौर है इस दौर में हम कौन से आमाल अंजाम दें कि जो हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम से करीब कर दें, हम अपने वक्त के इमाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मार्फत हासिल किस तरीके से किस रास्ते से करें, हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की खुशनूदी के कौन से काम अंजाम दें कि जिससे हमारे आमाल से अहले बैत इमाम ज़माना राजी हो जाए। अगर सिस्तानी दामत ने बयान किया, आज देखें हम जिन चीज़ों से बहुत दूर होते चले जा रहे हैं उन चीज़ों की तरफ आगा ने हमारी तवज्जो मबजूल कराई है। अगर सिस्तानी बयान करते हैं कि एक दूसरे की इज्जत करें, आप एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे के हक का ख्याल करें, एक दूसरे की बुराई से अपने आप को महफूज रखें, बचाएं, ऐसा ना हो कि जहां पे दो बैठे हैं तीसरे बिरादर मोमिन की गिबत हो रही है। आगा ने तीन मरतबा तकरार की, एक दूसरे की इज्जत करें, एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे का ख्याल करें। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो ये वो अमल है कि जिस अमल से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अपनी दुआओं में आपको शामिल करेंगे। जितने लोग शरीक हैं यूट्यूब के जरिए बहुत से लोग मजलिस सुन रहे हैं, हम में और आप में कौन नहीं चाहता कि हम अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में बराह रास्त अली इब्न अबी तालिब को 13 रजब को उनकी विलादत के मौके पर गिफ्ट पेश करें। हमें कौन नहीं पसंद करता कि हम इमाम ज़माना की विलादत पे 15 शाबान को उनको गिफ्ट ले जाकर दें। हमें कौन नहीं चाहता कि हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की तमाम अफराद की खिदमत में बराह रास्त अपनी सलाहियतों इस्तेदाद के हवाले से जो अल्लाह ने हमें दिया है उस हवाले से हम तोहफा पेश करें। हर आदमी चाहता है। 5वें इमाम ने बिरादर मोमिन की जिंदगी का एक सिलेबस पेश किया है। आप बयान करते हैं कि अगर हमारे शियों में से कोई हमसे मुलाकात करना चाहता है, हमारी ज़ियारत करना चाहता है और वो इस बात पर कुदरत नहीं रखता कि वो हम तक पहुंचे, वो किसी मेरे मुखलिस शिया साले मुत्तकी शिया की ज़ियारत कर ले, उसे वही सवाब मिलेगा जो मेरी ज़ियारत का सवाब है। क्या कहना है, सुभान अल्लाह। फिर इमाम बयान करते हैं कि अगर कोई मुझे कुछ देना चाहता है, मुझे कोई गिफ्ट देना चाहता है, मुझे कोई हदिया देना चाहता है, मेरी बारगाह तक उसकी रसाई नहीं, डायरेक्ट मुझ तक नहीं पहुंच सकता, मेरे किसी साले मुत्तकी शिया की बारगाह में चला जाए, उसे वो गिफ्ट दे दे, उसे वो तोहफा दे दे, उसे वही सवाब मिलेगा जो मुझे गिफ्ट देने का सवाब है। अज़ीज़ाने गिरामी, अगर हम हमारी मजलिस का मफहूम हमारे नाज़रीन तक वाज़े हो गया तो वाज़े यही मैं करना चाहता हूँ कि हुकूकुल्लाह के साथ साथ अफ़ज़लु तोहफ़तिल मोमिन अल-मौत, मोमिन के लिए मौत उसी वक्त तोहफा है कि जब हुकूकुल्लाह के साथ साथ हुकूकुल इबाद का हम ख्याल रखें। बेशक मुमकिन है कि अपने तमाम अपनी रहमतों के सदक़े में, अपनी रहमानियत के सदक़े में, अपनी किबरियाई के सदक़े में दरगुजर कर दे, चलो मेरा कमजोर खुलक़ल इंसान ज़ईफ़ा, मैंने तो इसे पैदा ही किया था नातवां लाचार बेबस, तो ये अपनी बेबसी के सबब में मुझसे सवाल कर, मैं माफ़ कर देता हूँ। लेकिन अगर हमने किसी मोमिन के दिल को सताया, अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के किसी चाहने वाले को सताया, तो याद रखिए कि जब तक वो राजी नहीं होगा तब तक ना अहले बैत राजी होंगे ना तब तक खुदा राजी होगा। इस आले सवाब, ये मजलिस अज़ा, ये मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का जिक्र, ये मजालिस का सिलसिला, ये महाफिल का सिलसिला, जहाँ भी जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम हो, बहुत बड़े आरिफ सैयद फाज़िल तबातबाई रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के बाद तुम अपने नफ्स से सवाल करो, तहारत महसूस कर रहे हो कि नहीं, पाकिजगी महसूस कर रहे हो कि नहीं, तुमने अगर 2 घंटे मजलिस में सर्व किया, अगर रात भर तुम जश्न में बैठे रहे कि हमारी विलायत अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत की ठंडक उनकी खुनकी महसूस हो रही है कि नहीं, अगर ये चीज़ें महसूस हो रही हैं समझो अहले बैत से करीब हो। खुद इमाम सादिक अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि
कि अगर तुम में कोई शख्स ये पसंद करता है, ये टेस्ट करना चाहता है, अगर अपनी लेबोरेटरी में वो देखना ये चाहता है कि मैं खुदा के नजदीक हूँ या नहीं, मेरा अल्लाह मुझसे राजी है या नहीं, तो इमाम ने बड़ा अजब नुस्खा बयान किया। इमाम ने बयान किया अगर तुम ये देखना चाहते हो कि खुदा के नजदीक तुम्हारी मंजिलत है या नहीं, तुम्हारा मकाम बुलंद है या नहीं, तो तुम अब इस दुनिया में टेस्ट कर सकते हो। इमाम ने बयान किया कि अगर गुनाह करते वक्त, अल्लाह की नाफरमानी करते वक्त अगर खौफ खुदा से तुम गुनाह से रुक जा रहे हो, तो समझो कि तुम्हारा मकाम अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ा है, तुम्हारी इज्जत अल्लाह के नजदीक बहुत बुलंद है। लेकिन खौफ खुदा तुम्हारे लिए माने नहीं है, तुम अल्लाह के खौफ से भी अपने आप को जरी बना चुके हो, तो फिर अल्लाह तुम्हारा भला करे। तो अज़ीज़ाने गिरामी, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तालीमात हमारी जिंदगी का सरमाया, और इस दुनिया में के जाने के बाद, इस दुनिया से हम चले जा रहे हैं, उसके जाने के बाद भी यही जिक्र है कि जो हमारे लिए मुफीद भी है, हमारे लिए जन्नत की कुंजी भी है, जन्नत की मिफ्ताहुल जन्ना, जन्नत की चाबी है। लिहाजा हम जब भी अपने मरहूम को याद करें, तो मरहूमिन तक इसाले सवाब के लिए पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है कि हम बहुत बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करें, वो भी करना चाहिए, लेकिन हर मोमिन की जिम्मेदारी ये होनी चाहिए कि हर मोमिन रोजाना दस्तरखान में 3 मरतबा जरूर बैठता है, 3 मरतबा जैसे ही दस्तरखान पे बैठकर अपने दहन में, अपने बदन में, अपने पेट में कोई लुकमा पहुंचा, उससे पहले एक सूरह फातिहा अपने मरहूमिन का नाम लेकर और तमाम मरहूमिन को जमा करके कि कुल मोमिन मोमिनात की रूह को मैंने हदिया किया, वहां फरिश्ते वहां दस्तरखान लेकर जाएंगे, यहाँ आप दस्तरखान से फैजियाब हो रहे हैं। मासूमिन फरमाते हैं कि आलम बरज़ख का वो आलम होता है कि इंसान इस कदर तन्हाई में डरता है, इस कदर खौफज़दा होता है कि जब कोई इसाल यहाँ से सवाब किया जाता है, फरिश्ते सबक दस्तरखान लेकर जाते हैं, तो वो मरहूम सवाल करता है किसने भेजा, तो फरिश्ते कहते कदर पादरी साहब ने भेजा, नसीर आजमी साहब ने भेजा, नायाब बरियावी साहब ने भेजा, फला आपके रिश्तेदार ने, फला दोस्त ने आपके भेजा, ये वो दस्तरखान है। तो फिर वो खुद मरहूम या मरहुमा उस भेजने वाले के हक में दुआएं किया करती हैं कि या अल्लाह उस मर्द मोमिन की तमाम मुसीबतों को दूर कर दे। लिहाजा कोशिश करनी चाहिए कि अब दुनिया मज़रउल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है। अज़ीज़ाने गिरामी, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में अल्लाह मरहूमिन के दर्जात को बुलंद करे, इलाही आमीन, इलाही आमीन, इलाही आमीन। इंशाअल्लाह इसके बाद भी नायब ज़ियारत हम रहेंगे बारगाह अमीर मोमिनीन, आप सबकी तरफ से बस अय्याम अज़ाए फातिमिया करीब है। वो बीबी के जिसने पूरी जिंदगी, अगर आप देखें तो 18 बरस की जिंदगी कोई जिंदगी नहीं होती, अभी तो जिंदगी का आगाज होता है, लेकिन नबी की एक लौती बेटी, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक लौती दुख्तर नेक अख्तर, जिसे फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कहा जाता है, मुसीबतें बीबी पर कल भी जारी थी और आज भी बीबी पर मुसीबतें मुसलसल हैं। कोई गैरतमंद मुसलमान हज करके वापस आकर ये नहीं कहता, ये कहता हुआ नजर जरूर आता है कि माशाल्लाह मक्के की सड़कें कितनी खूबसूरत बन गई हैं, मक्के की इमारतें कितनी आलीशान बन गई हैं। अब तो हमें वहाँ हज करते हुए वहाँ गर्मियों में जाने के बावजूद एहसास गर्मी नहीं होता, हम वहाँ मुसलसल हर जगह एसी की ठंडक महसूस करते हैं, लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी अमीर मोमिनीन की बारगाह में उनकी जहरा की टूटी हुई पसलियों के साथ टूटी हुई, अल्लाह हू अकबर, कोई गैरतमंद मुसलमान आकर ये नहीं कहता आखिर नबी की इकलौती बेटी का खुसूर क्या था, अब उनकी कब्र आज भी शिकस्ता है। हाँ आजादारी, हाय हाय, ये मजलिस में खिताब कर रहा हूँ, अमीर मोमिनीन की बारगाह में उनकी जहरा का पुरसा पेश करें। अल्लाह हू अकबर, जब आपका कोई दुआ कबूल न हो रही हो, तुम अमीर मोमिनीन बयान करते हैं कि कुरान मजीद में से कहीं से भी 100 आयतों की तिलावत करो, 7 मरतबा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह कहकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करो, अल्लाह तुम्हारी दुआ जरूर कबूल करेगा। और अफा बयान करते जब आप अमीर मोमिनीन से तवस्सुल करें, तो अमीर मोमिनीन की बारगाह में फकत एक दफा ही सही, या जहरा कह के अली को वास्ता दे, या पहलू का वास्ता, मुश्किल कुशाई फरमाए। अज़ीज़ाने गिरामी, वो मंजर मेरे आँखों के सामने है कि जो मंजर किताबों में लिखा हुआ है, फातिमा जहरा अभी नबी को कहे हुए चंद रोज ही हुए थे कि फातिमा जहरा ने मरसिया पढ़ा, सुब तलैया मसाइब लौन्ना में सिरना लया लिया, ए बाबा आपके बाद जहरा पर वो मुसीबतें ढाई गई। हाय हाय हाय, अल्लाह अकबर, अल्लाह जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह।
इबादत को कबूल फरमा, उनके दर्जात को बुलंदतर फरमा, इनके तमाम मुतअल्लिकीन मरहूमीन, अमीर मोमिनीन की बारगाह में अमीर मोमिनीन की खिदमत करने का शरफ अता फरमा। हम कमजोर और नासवा बेबस बंदे हैं, तो कादिर मुतलक है, जितने लोग इस मजलिस में शरीक हुए इन सबको जल्द अज जल्द अमीर मोमिनीन नजफ अशरफ की ज्यारत नसीब फरमा। दुआओं को मुस्तजाब फरमा, जिन लोगों ने दुआओं की गुजारिश किया, खासतौर पर जो लोग इम्तिहान में बैठ रहे हैं यूपीएससी और दीगर इम्तिहान में, भी दुआओं के लिए मैसेज आए, अल्लाह उन सबको जल्द अज जल्द बेहतरीन सफर याबी व कामयाबी अता फरमा। अल्लाह हमारे कौम की हिफाजत फरमा, हमारे तकद्दस को कायम रख, तेरी रहमत का जो कौम के नौजवान बेरोजगार हैं उन्हें रोजी अता फरमा, तमाम कराम की हिफाजत फरमा, वाले मोहम्मद बकी की तामीर के अजबा मुहैया फरमा, इमाम इमाम जमान के जहूर में ताजील फरमा, इमाम की खिदमत और करामत फरमा, एक दफा सुर अलहम तीन दफा सुर अखलाक की तिलावत फरमा कर मरहूम सईद मेहदी अली।